जब मोटू ने दबाया मैजिक बटन, पतलू बन गया कार्टून रिमोट का टॉय। मोटू को मिला एक अजीब सा बटन और दबाते ही पतलू को चालू हो गई हिचकी। मोटू तो मजे ले रहा था, रिमोट से रिवाइंड जैसा मजा। पतलू गुस्से में आके बटन मोटू के मुंह में डाल देता है। अब मोटू है कफ्स में और एंड में मिल गया जवाब। ऐसा बटन मिल जाए तो क्या करोगे? लाइक और सब्सक्राइब करो अगर तुम्हें भी प्रैंक पसंद है।